Birds name in English and हिंदी। यह है पिकॉक। पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। यह है पैरोट। पैरोट को हिंदी में तोता कहते हैं। यह है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। यह है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। यह है स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। यह है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। यह है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। यह है डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। यह है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। यह है ईगल। ईगल को हिंदी में चील कहते हैं। Thanks for watching this video. Like, share and subscribe.